نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. سورہ نساء آیت نمبر 15 سے 18 تک. واللاتی اور وہ عورتیں جو, اسم موصول میں آپ کو بتاتی آئی ہوں اس سے پہلے ہم پڑھتے رہے ہیں اللذی اور اللذینا. اسم موصول وہ ہوتا ہے جیسے اردو میں جو الفاظ جیم سے نہیں شروع ہوتے, جو, جون سا, جس کا, جس کو, جو کوئی, وہ سب اسم موصول کہتے ہیں ان کو ہم. اسی طرح عربی میں بھی, اردو میں تو ہم ایک دفعہ جو کوئی کہہ کے تو وہ مرد ہو, عورت ہو, ایک ہو, دو ہوں, سب ہوں, ہم ایک ہی لفظ استعمال کرتے ہیں. لیکن عربی میں چونکہ بڑی رچ لینگویج ہے یہ, اس میں ہر ایک کے لیے الگ الگ سیدھے آتے ہیں. اگر مرد ہو اور ایک ہو اور ہم نے کہنا ہے وہ جو, تو ہم کہیں گے الذی, وہ مرد جو. اگر وہ مرد دو ہوں پھر ہم کہیں گے الذی دو ایک, اللذانی وہ دو مرد. پھر اگر زیادہ ہوں تو پھر ہم کہیں گے الذینا وہ سب لوگ. یہ جو ہم پیچھے بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں الذینا جو لوگ. پھر اسی طرح مونس میں اگر ایک ہوگی عورت تو پھر الذی کی مذکر کے ساتھ مونس آئے گی اللتی, جیسے ہم نے تیسرے پارے میں پڑھتے ہیں اللتی تتالی علی الافئدہ, وہ آگ جو دلوں پہ چڑھ جاتی ہے اللتی وہاں پہ استعمال ہوتا. پھر اسی طرح دو عورتوں کے لیے اللتی اللتانی دو عورتیں, اور اگر عورتیں زیادہ ہیں پھر اللاتی جو یہ ہے, ٹھیک ہے, یہ الذینا مذکر ہے اور اس کا مونث ہے الذینا وہ جو, وہ لوگ بھی اس میں مذکر مونث دونوں بھی اس میں تو آ جاتے ہیں لیکن یہ اسپیسیفکلی عورتوں کے لیے اللاتی. جیسے میں نے آپ سے کہا نا وہ یاد کر لیں, تو یہ بھی انشاءاللہ کسی دن میں شیئر کروں گی یہاں آپ کے ساتھ ان کی پوری پوری کردار. جیسے کل میں نے آپ کو بتایا تھا ہو, ہما, ہم, ہا, ہما, ہننا, اسی طرح یہ بھی ایسے ہی ہیں الذی, اللذانی, اللذینا, اللتی, اللتانی, اللاتی, یہ ہے لفظ اللاتی. اور وہ عورتیں جو, یا تینا, یا تینا ارتکاب کر بیٹھیں یا آئیں. اتا یا تی کا مطلب ہوتا ہے آنا, یعنی کسی کام کے کو آئیں, کوئی کام کر گزریں, کوئی کام ان سے سرزد ہو جائے. یا تینا ارتکاب کر بیٹھیں, مونس کا صیغہ ہے یا تی سے, یا تینا جمع مذکر غائب, سوری جمع مونس غائب. اس چیز کا ارتکاب کر بیٹھے الفاحشہ کا, بدکاری کا, بے حیائی کا, برائی کا. من نسائکم, تمہاری عورتوں میں سے, نسائی عورتیں, کم تمہاری, من سے, من نسائکم تمہاری عورتوں میں سے, فاستشہدوا تو گواہ بنا لو. استشہدا یستشہدوا استشہاد کیا ہوتا ہے, گواہی طلب کرنا. ایک ہوتا ہے نا گواہی دینا, یہ وہ نہیں ہے, یہ گواہی طلب کرنا ہے. فاستشہدوا تو گواہی طلب کرو, فعل امر ہے, گواہ مانگو, گواہ بناؤ. علیہن اوپر ان کے, یا ان پر, علی اوپر, ہننا ان کے. اب یہ ہننا تھا جیسے ہو, ہما, ہم, ہا, ہما, ہننا, تو ہننا جمع مذکر کے لیے تھا یہ, تو یہ ہننا ہننا کیسے بن گیا, اس سے پہلے الا آ گیا. الا حرف جر ہے اور حروف جارہ جو ہیں وہ اپنے سے بعد میں آنے والے اسم کو حالت جر میں لے جاتے ہیں, تو یہ ہو گیا علیہن ان پر.
अर्वातन चार, गवाह तलब करो उन पर चार गवाह। अर्वातम मेंकुम, अपने में से यानी मुसलमानों में से। फाइन फिर अगर शाहिदू वो गवाही दे दें, शाहिदा यशहदू, शाहिदू जमा का सीगा, वो गवाही दे दें। हम इसका फाइल है फेल माजी जमा मुजक्कर वाय, वो गवाही दे दी तो क्या करो। फामसिकू हुन्ना, तो बंद रखो उनको। फा तो अमसा का युमसिकू होता है रोक रखना, बंद कर देना, बंद करके रखना, कैद में रखना। फामसिकू हुन्ना, उन औरतों को जिनसे ये गुनाह सरजद हुआ है, अगर चार आकिल गवाह मर्दों में से ये गवाही दे दें कि हमने अपनी आंखों से इनको गुनाह का इर्तकाब करते देखा है, कितनी सख्त इसके ऊपर अल्लाह ताला ने शर्त लगाई है ना, तो फिर उन औरतों को कैद कर लो, बंद रखो उन्हें। फिल बुयूती, घरों में। बैत उनकी जमा बुयूत, फिल बुयूती घरों में। हत्ता यहां तक के, या तवफ्फा हुन्ना फौत कर दे उन्हें। तवफ्फा या तवफ्फा का मतलब होता है फौत हो जाना, पूरे का पूरा ले लेना, पूरी कर दे उनकी, क्या उम्रें पूरी हो जाए उनकी, यानी मौत तक के लिए उनको कैद में डाल दो। या तवफ्फा हुन्ना फौत कर दे उनको, अल मौत मौत, यहां तक कि उन्हें मौत आ जाए उस वक्त तक उन्हें कैद में रखो रखो। औ या जअलल्लाहु, बना दे अल्लाह, निकाल दे अल्लाह। जअल यज आलू होता है करना, बनाना, निकालना, तो खैर यहाँ पे आ रहा है मीनिंग इसका, यज अल्लाहु कर दे अल्लाह ताला, निकाल दे अल्लाह ताला, लहुन्ना उनके लिए सबीला कोई रास्ता। वो रास्ता फिर अल्लाह ने निकाला ना आगे जाके सूरह नूर में, जब जना की सजा मुकर्रर कर दी, जब तक सजा नहीं आई थी तब तक ये आयत उस वक्त तक की है, फिर ये हुक्म फिर मनसूख हो गया उमर कैद का और उनको बंद करने वाला, जब वो सूरह नूर की आयत आ गई, अल्लाह ताला उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। बल्लगानी, अब फिर वही इसम मौसूल मुअन्नस का सीगा है, मैंने बताया अल्लदी अल्लदानी, दो के लिए, और जो दो अफराद यातियानी आए या इर्तकाब करें, पहले औरतों के लिए था ना कि जो औरतें इर्तकाब करें, तो उसके लिए लफ्ज क्या था कि जो दो औरतें तुम में से इस गुनाह को आए, तो उसके लिए यातीना का लफ्ज था, तो यहां है यातियानी, चूंकि मुन्नस है, सॉरी मुसन्ना है, दो के लिए है, इर्तकाब करें। हा हा तो मुन्नस के लिए होता है, तो ये हा किसके लिए है, फाहिशा के लिए, फाहिशा तो वो भी मुन्नस है ना लफ्ज़, यातियानी हा इर्तकाब करें उसका, किसका, उस बुराई का, फाहिशा का, ये हा की जमीर उस फाहिशा की तरफ जा रही है। मिनकुम तुम में से, फआज़ूहुमा तो ईजा दो उन दोनों को, हुमा उन दोनों को, आदू फेल अमर, आदू ईजा दो, हुमा उन दोनों को, अजियत दो, तकलीफ दो, मारो या उन्हें जो भी सजा देनी है जिस तरह से भी, तो कोई स्पेसिफिकली नहीं बताया। फाइन फिर अगर ताबा, वो दोनों तौबा कर ले, ये दोनों किसका है, वो तो देखें रेड कलर का अलिफ जो लिखा हुआ है, ये अलिफ बता रहा है कि ये मुसन्ना है, वैसे लफ्ज क्या था फेल माजी का, ताबा, उसने तौबा की, अब साथ जब अलिफ लग गया ताबा, उन दोनों ने तौबा की। इन ताबा फिर अगर तौबा कर लें, वो दोनों तौबा कर लें, वह असलहा और वो दोनों इस्लाह कर लें, और दोनों के लिए ये था असलहा युसलिहु इस्लाहु, तो इसके साथ जो अलिफ लगा ये दोनों के लिए है। इसी तरह ताबा या तूबू था, तो ताबा से आगे अलिफ लग गया, तो ये वो दोनों के मानों में आ रहा है,
तो दोनों भी रेड से लिखा हुआ है पिंक से, और अलिफ भी पिंक से लिखा हुआ है। और इधर हा की जो अलिफ है वो बता रही है कि ये मुसन्ना है, दो के लिए है, वह असलहा, और वो दोनों इसलाह कर लें। फआरिजू, अब ये फेल अमर है, तो तुम दरगुजर करो, एराज करो। आरजा युरिजू, एराज होता है मुंह मोड़ लेना, एराज करना मतलब दरगुजर कर देना, इग्नोर कर देना, लीव देम, छोड़ दो उन्हें, फिर फआरिजू, तो उन्हें उनसे दरगुजर करो। अनहुमा, उन दोनों से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला काना है तवाबन, तौबा कबूल करने वाला, तवाब अल्लाह का नाम भी है ना, तौबा कबूल करने वाला, बेशक अल्लाह तवाब है, तौबा कबूल करने वाला है, रहीमा बहुत मेहरबान है। तवाब और रहीमा, तौबा कबूल करने वाला और बहुत मेहरबान है। इन्नमत तौबतु, इन्नमा दर हकीकत, बेशक भी इसका तर्जमा कर लेते हैं, सिवाय इसके नहीं, यानी बात यही है, अत्तौबतु तौबा अलल्लाही, अल्लाह के जिम्मे है, अल्लाह पर हक है, लिल्लज़ीना उन लोगों का, उन लोगों के लिए अल्लाह के जिम्मे है तौबा कबूल करना, जो क्या करते हैं। अब ये अल्लज़ीना इसम मौसूल आ गया, जमा का सीगा आज इसम मौसूल बहुत आ रहा है, मुसन्ना भी आ गया, जमा भी आ गया, जमा मुअन्नस भी आ गया। या अमलूना, जो अमल करते हैं, जो कर लेते हैं, अमला या अमलू, अमिला या अमलू क्या होता है, अमल करना, या अमलूना जमा का सीगा, वो अमल करते हैं। असुआ, बुरे, जो बुरे अमल कर लेते हैं, जो बुराई कर लेते हैं, जिनसे कोई बुरी हरकत हो जाती है, कैसे, बिजहालत, नादानी से, जहालत से, जिनसे जहालत की वजह से, नादानी की वजह से, गलती से, कोताही से, मतलब कभी इंसान पे कोई ऐसा सिचुएशन आई, कोई जज्बाती कैफियत ऐसी हुई कि इंसान से गुनाह सरजद हो गया, फिर क्या किया उन्होंने, सुम्मा फिर, यतूबूना, वो तौबा कर लेते हैं, ताबा यतूबू, तौबतुन से यतूबूना जमा का सीगा, वो तौबा कर लेते हैं, फेल मुजारे, जमा मुजक्कर गायब है, वो तौबा कर लेते हैं, इसका फाइल क्या है, हम, जो इसके अंदर ही छुपा हुआ है, यानी वो तौबा कर लेते हैं, मिन करीब, जल्दी से, फौरन, जब एहसास हुआ कि मुझसे कोई गुनाह सरजद हो गया तो जल्दी से तौबा कर ली, तो फिर क्या करता है अल्लाह, फिर अल्लाह के जिम्मे है कि उनकी तौबा कबूल करे। उलाइका, तो यही वो लोग हैं, यतूबुल्लाह, रजू फरमाता है अल्लाह ताला। अच्छा, पीछे हमने पढ़ा यतूबु ताबा, ताबा तो उसका मतलब हमने पढ़ा तौबा करना, और यहाँ पे है अल्लाह ताला रजू करता है, तो ये कैसे पता चलेगा कि कहाँ इसका मतलब रजू करता है अल्लाह आएगा, यानी अल्लाह उनकी तरफ पलटता है, और कहाँ बंदा तौबा करता है, ये इससे बाद में आने वाले हर्फ जर से पता चलेगा। अला आ गया इसके बाद, जब तौबा के बाद अला आ जाए, फिर बंदे का, अल्लाह का बंदे की तरफ रजू करना होता है, अल्लाह बंदे की तरफ रजू करता है, उसकी तौबा कबूल करता है। अगर तौबा के बाद इला आ जाए, फिर उसका मतलब होता है कि बंदा अल्लाह की तरफ रजू करता है और अल्लाह से तौबा करता है, माफी मांगता है। ये बहुत एहतियात करनी चाहिए, जाहिर है जब हम अब अल्हम्दुलिल्लाह सीख रहे हैं, अब हमें मीनिंग भी पता चलते जा रहे हैं, तो अब जरा गौर किया करें कि इतने से फर्क से मीनिंग इतना बदल जाता है कि बाज़ औक़ात नऊज़ुबिल्लाह कुफर तक नौबत पहुंच जाती है। अगर कोई अब यहाँ पे अलैहिम की बजाय इलैहिम पढ़ ले, तो उसका मतलब ये बन जाएगा कि अल्लाह तौबा करता है बंदे से, अस्तग़फिरुल्लाह। तो हमें बहुत एहतियात करनी चाहिए। ता यतूबुल्लाहु, रजू फरमाता है अल्लाह या मेहरबान होता है अल्लाह, अलैहिम उन पर, वकान अल्लाहु, और है अल्लाह ताला, अलीमन जानने वाला, हकीमा हिकमत वाला, बेशक अल्लाह ताला जानने वाला हिकमत वाला है। वलैसा थी, लैसा होता था, आपने पढ़ा होगा लैसा पहले, लैसा, लैसा क्यों आ गया यहाँ पे मुअन्नस के लिए, वलैसत्तित तौबतु,
और नहीं है तौबा। तौबा का लफ्ज मोनस है, कैसे पता चल रहा है? इसकी गोलता बता रही है ये लफ्ज मोनस है, इसलिए इसके साथ लईसा की बजाय लईसा ताया, लईसति तौबतु, नहीं है तौबा यानी तौबा कबूल नहीं होती। लिल्लज़ीना, उन लोगों की, किन लोगों की, जो या अमलूना करते रहते हैं या अमल करते रहते हैं, काम करते रहते हैं, असय्यात बुरे काम, सय्यात उनकी जमा सय्यात बुराइयां, जो बुराइयां करते रहते हैं, हत्ता यहाँ तक कि इजा जब हजरा आने लगे, हाजिर हो, अहदहुम उनमें से किसी एक को, अल मौतु मौत, जब उनके में से किसी के पास मौत का टाइम आ जाए, काला तो उस वक्त कहे, इन्नी बेशक मैं, तुबतु मैंने तौबा की, ताकि ऊपर जो पेश होती है ना इसका मतलब होता है मैंने, और ताकि ऊपर अगर जबर हो तो उसका मतलब होता है तूने। इससे भी बहुत एहतियात हमें करनी चाहिए कि ता तूने, तू मैंने, जैसे हम सूरह फातिहा में पढ़ते हैं, अनअमत अलैहिम, अनअमता तूने इनाम किया अलैहिम, तो अगर हम वहां भी पढ़ ले अनअमतु तो मतलब हो जाएगा मैंने इनाम किया, तो यहाँ है तुबतु मैंने तौबा की, और अगर यहाँ पर हम पढ़ लें तुबता मतलब हो जाएगा तूने तौबा की, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह तो तौबा नहीं करता, बंदा तौबा करता है। तो ये जबर जेर पेश की गलतियों से जिस तरह मफहूम बदलता है, ये भी तर्जमा पढ़ने से समझ आता है। तुबतु मैंने तौबा की, अल आना अब जब मौत का वक्त करीब आया तो कहने लगा अब मैं तौबा करता हूँ, वला और ना अल्लदीना उन लोगों की, तौबा भी कबूल नहीं होती, जो यमूतूना वो मर जाते हैं, माता यमूतु मौतुन से यमूतूना जमा का सीगा, फिर मुजारे जमा मुजक्कर गायब, वो मर जाते हैं, वहुम, और वाओ जो है ये और के लिए नहीं है, ये हालिया है, इस हाल में के हम वो कुफारुन, वो काफिर ही रहते हैं, मरते दम तक उन्हें नसीब ही नहीं होता, ना ईमान ना तौबा, उलाई का यही लोग हैं के आतदना हमने तैयार किया है, ना हमने लहुम उनके लिए अजाबन अलीमा दर्दनाक अजाब, ये वो लोग हैं कि इनके लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। वल्लाती, और वो औरतें जो इर्तकाब कर बैठी बदकारी का तुम्हारी औरतों में से, तो गवाही तलब करो उन पर चार गवाहों की, चार गवाह अपने में से यानी मुसलमानों में से, चार गवाह तलब करो, फिर अगर वो गवाही दे दें तो बंद कर दो उन्हें अपने घरों में, यहाँ तक कि काम तमाम कर दे उनका मौत, या निकाल दे अल्लाह उनके लिए कोई दूसरा रास्ता, यानी मौत तक के लिए उन्हें उम्र कैद है, फिर उन्हें अपने घरों में बंद कर लो। ये बदकार औरतों की, बदकारी की वो सजा है जो इस्लाम के शुरू में, जबकि जना की सजा अभी मुतय्यन नहीं हुई थी, आरजी तौर पर अल्लाह ताला ने ये मुकर्रर की थी। हाँ अब देखें, अरबी जबान में 1 से 10 तक की जो गिनती होती है उसमें ये एक असूल है कि अदद अगर मुजक्कर होगा तो मादूद मोनस होगा, और अदद अगर मोनस है तो मादूद मुजक्कर होगा। यहाँ पे अरबातुन जो है चार, ये मोनस है, इसकी गोलता जो है ना अरबातुन ये बता रही है ये चार का अदद मोनस है, इसलिए इसका मादूद लाजमी तौर पर मुजक्कर होगा, जो कि यहाँ जिक्र नहीं किया गया, महजूफ है, तो वो मुजक्कर होगा, और वो क्या होगा, मुजक्कर रिजालु यानी मर्द, यानी अरबा रिजालुन यहाँ पे होना था, रिजालुन यहाँ पे महजूफ है, यानी कि अल्लाह ताला ने नहीं लिखा, वैसे भी तो चार कहा जा सकता है ना, चार गवाह पकड़ो, जिससे ये बात पता चलती है कि जना के को साबित करने के लिए चार मर्द गवाहों की गवाही जरूरी है। जिस तरह जना की सजा सख्त मुकर्रर की गई है ना, इसी तरह इसको साबित करने के लिए गवाहों की कड़ी शर्त भी आयद कर दी गई है, यानी चार मुसलमान मर्द ऐनी गवाह, इसके बगैर ये शरई सजा का जो है वो ना साबित हो सकती है ना उस पर अमल हो सकता है, और शायद यही वजह है कि तारीख में बहुत ही कम, रेयर, इस सजा
ये जो हद है ये नाफिज की गई है, पूरी तो है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं, बहुत कम, क्योंकि अल्लाह ने इस पे, लोग कहते हैं ना मुसलमानों के खिलाफ इतनी जालमाना सजाएं हैं, पत्थर मारने की सजाएं, संसार करने की सजाएं, इतनी सख्त जालमाना सजाएं, वो जालमाना सजाओं के साथ अल्लाह ने आगे पाबंदियां कैसी हैं उस पर, उसको साबित करने के लिए कितनी कड़ी शराइत हैं, चार मुसलमान मर्द गवाह ऐनी शाहिद। तो खैर ये तो फिर जब सूरह नूर की आयात नाजिल हुई तो फिर ये सजा तो फिर जो ये आई थी इसका हुक्म मनसूख हो गया था। वल्लज़ानी, ये भी अब उसी का भी कंटिन्यूशन है, और वो दोनों फर्द यातियानी हा, जो इर्तकाब करें इस गुनाह का, उनमें से तो इजाद हो उन दोनों को। अब यहाँ पे बास तो कहते हैं कि इससे मुराद दोनों मर्दों की बात हो रही है, लेकिन बास मुफस्सरीन के नजदीक ये वही दो मर्द और औरत हैं। पीछे में कहा गया तो इज्तमाही तौर पे औरतों की बात, कि जो औरतें ये इर्तकाब करें, ज़ाहिर है वो औरतें अकेले तो इर्तकाब नहीं करेंगी, उनके साथ दूसरा मर्द होगा। तो पिछली आयत में बाज मुफस्सरीन ये कहते हैं कि उनके साथ जो दूसरा मर्द है वो गैर मुस्लिम है, ठीक है, और यहाँ पे ये दोनों मुसलमान हैं, मर्द भी और मुसलमान है औरत भी, और वो दोनों अफराद यहाँ पे मुराद होगा, कि वो औरत और उसके साथ जो मर्द है वो मुसलमान है, वो अगर दोनों मिनकुम है तुम में से, तो फिर उन दोनों की सजा क्या होगी, फिर उन दोनों को अजियत दो, तकलीफ दो, मारने की सजा हो सकती है, ये फिर तय होगा उसी वक्त के वो क्या सजा है उनको, जिला वतन करने की, मारने की, उनको जो भी सजा दी जाए। फिर अगर वो तौबा कर लें और इसलाह कर लें तो फिर उन्हें माफ कर दो, दरगुजर करो उनको, फिर यानी सजा की जब सजा दे दी जाए फिर उसके बाद उनको बार बार तذکرہ करते रहना और उनको बार बार बताने देना, इसकी फिर इजाजत नहीं है। जब उन्होंने तौबा कर ली और इसलाह कर ली, फआरिज़ु अन्हुमा, उन दोनों से अब दरगुजर करो, इन्नल्लाह काना तव्वाबर रहीमा, अल्लाह भी तौबा कबूल करने वाला है, अल्लाह भी मेहरबान है, और अल्लाह ताला बंदों से भी यही एक्सपेक्ट करता है कि वो भी आरिज़ु एराज करना, दरगुजर करना, माफ कर देना। इन्नमत तौबा तो अल्लाह लिल्लज़ीन यअमलन यअमलून सूअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबून मिन करीबिन फौलाइका यतूबु अल्लाहु अलैहिम व कान अल्लाहु अलीमन हकीमा। दरअसल तौबा की कबूलियत का अल्लाह पर हक है, यानी अल्लाह के जिम्मे है कि अल्लाह तौबा कबूल करे उन लोगों की जो जिनसे बुरी हरकत कभी सरजद हो जाती है, नादानी से, जहालत से, गलती से, फिर वो जल्दी से तौबा कर ले, यही वो लोग हैं कि फिर अल्लाह उनकी तरफ रुजू फरमाता है, उनकी तौबा कबूल करता है। अल्लाह वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला। ये जो आयात के एंड पे अल्लाह के सिफाती नाम आते हैं ना, ये ऐसे ही नहीं कि कभी कोई लगा दिए जाते हैं, ये बड़े बामानी होते हैं। आप देखें तौबा कोई दिल से करता है, जबान से अदायगी तो कोई भी कर सकता है, लोग एक एक लाख दफा कहते हैं इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, इन्नी कुंतु, अब आप देखें कि वो तौबा ही कर रहे होते हैं, वो भी तौबा ही होती है। लोग एक घर में इकट्ठे हो जाते हैं, वो रख लेते हैं तस्बीहें पकड़ लेते हैं और लाखों दफा कहते हैं ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, ये भी तौबा के अल्फाज है ना, जो मछली के पेट में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से तौबा की थी, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका, पाक है, इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, मैं ही जालिम हूँ। अब यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब तौबा की होगी, जब उन्होंने ये अल्फाज अदा किए होंगे अल्लाह की वहदानियत का जिक्र करके, उसकी तस्बीह बयान करके, और अपने गुनाह का एतराफ जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने किया, और हम जब बैठ के सिर्फ तस्बीहां गिन रहे होते हैं, 100 हो गई, 200 हो गई, मेरे इतने दाने, मेरे इतने दाने, ध्यान हमारा चाय की तरफ होता है, तो ये तौबा और वो तौबा, इसलिए फरमाया वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, अल्लाह जानता है तुम्हारे दिलों में क्या है, तुम कैसी तौबा कर रहे हो, कैसे माफी मांग रहे हो, कैसे अल्लाह से के सामने गिड़गड़ा रहे हो, हकीमा, अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला। वलैसतित तौबा, उनकी तौबा तो कबूल है जो भी तज़किरा पीछे हुआ, लेकिन उन लोगों की तौबा नहीं है, उनकी तौबा कबूल नहीं होती जो बुरे अमल तो करते रहते हैं जिंदगी भर, या मालूम सैयात,
गुनाह किए जाएंगे किए जाएंगे। अब आ गया बढ़ापा, अब आ गई बीमारी, अब डॉक्टरों ने भी कोई लिमिट बता दी, बीमारी भी ऐसी जो बस पता है कि अब इसके बाद बचने के हालात नहीं है। हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौत, यहां तक कि जब आ जाती है उनमें से किसी एक के पास मौत, अब मौत का वक्त आ गया, तो अब क्या कहते हैं? काला इन्नी तुबतुल आना, कहता है मैंने अब तौबा कर ली, बेशक मैं तौबा करता हूं अब। फिर उनकी अल्लाह तौबा कबूल, जो मौत को देखकर मौत के वक्त तौबा करे। अब मौत का वक्त कौन सा है? मुस्नद अहमद की एक हदीस है कि चार सहाबी एक दफा इकट्ठे हुए, उनमें से एक ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जो शख्स अपनी मौत से एक दिन पहले भी तौबा कर ले, अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमाता। दूसरे ने पूछा, क्या सचमुच तुमने हजूर से ऐसे सुना है? उसने कहा हाँ। उसने कहा मैंने तो हजूर से ये सुना है कि अगर आधा दिन पहले भी कोई तौबा कर ले तो भी अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल फरमा लेते हैं। तीसरे ने कहा मैंने खुद सुना है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अगर एक पहले भी तौबा नसीब हो जाए तो वो भी कबूल होती है। और चौथे ने कहा कि मैंने ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जब तक उसके नरखरे में रूह ना आ जाए, नरखरा क्या होता है, जब इंसान के गले से एक आवाज निकलनी शुरू हो जाती है, उस वक्त तक तौबा के दरवाजे इसके लिए खुले रहते हैं। सुभान अल्लाह, यानी जब तक गरगरा शुरू ना हो जाए तब तक तौबा कबूल है। हजरत अबू कुलाबा फरमाते हैं अल्लाह ताला ने जब इबलीस पर लानत नाजिल फरमाई तो उसने मोहलत तलब की, उसने कहा या अल्लाह मुझे ढील दे दे, और कहा कि तेरी इज्जत और तेरे जलाल की कसम कि इब्न आदम के जिस्म में जब तक रूह रहेगी, अल्लाह ने उसे मोहलत तो दे दी ना कि क्यामत तक के लिए तुझे मोहलत है, तो जो जिस तरह चाहता है इसको बहकाना चाहता है बहका ले। तो उसने कहा अल्लाह तेरी इज्जत और तेरे जलाल की कसम, इब्ने आदम के जिस्म में जब तक रूह रहेगी मैं इसके दिल से ना निकलूंगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया मुझे भी अपनी इज्जत और अपने जलाल की कसम, मैं भी जब तक इसमें रूह रहेगी इसकी तौबा कबूल करता रहूंगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह के सदके जाए कि शैतान को अल्लाह ने मुंह बंद कर दिया उसका कि तू जितना बहका सकता है बहका ले, मैं भी आखिरी लम्हों तक इसकी तौबा कबूल करता रहूंगा। मेरा बंदा मौत के वक्त तक भी अगर मेरी तरफ पलट आएगा तो मैं इसको माफ कर दूंगा। तो अब इससे क्या पता चलता है कि जब तक बंदा जिंदा है और इसे अपनी जिंदगी की उम्मीद है तब तक वो अल्लाह की तरफ झुके तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमाता है। हाँ, जब जिंदगी से मायूस हो जाए, फरिश्तों को देख ले, रूह बदन से निकलकर हलक तक पहुंच जाए, सीने में सांस घुटने लगे, हलक में सांस आके अटक जाए, गरगरा शुरू हो जाए, अब तो जाहिर है वो बंदा महसूस तो कर रहा होता है ना, होश में भी होता है बाज़ुकात, तो उस वक्त अगर वो कहे मैं अब तौबा करता हूँ तो ऐसे शख्स की तौबा कबूल नहीं। और जो मरते दम तक जिसे तौबा नसीब ही ना हो, कुफ्र व शिर्क पर ही भी मर जाए तो फिर उसकी तौबा से कोई फायदा ही नहीं देगी, और तौबा करे ही ना। जैसे हम पढ़ के आए हैं पीछे सूरह आले इमरान में कि उस फिर अगर वो जमीन मिल उल अर्ज़ा भर के जमीन भी अगर वो फिदिये में देना चाहे कि अब अल्लाह मुझे इसके इवज माफ कर दे तो फिर माफी की उसकी कोई सूरत नहीं। वल्लज़ीना यमूतूना वहुम कुफ्फार, उनकी तौबा भी कबूल नहीं होती, जो मर जाते हैं और काफिर ही रहते हैं उनका फिर अंजाम बहुत बुरा है। اللهم لا تجعلنا منهم, या अल्लाह हमें उनमें शामिल ना करना कि आखिरी वक्त हमारा तौबा के बगैर गुजरे। उलाइका आतदना लहुम अज़ाबन अलीमा, ऐसे लोगों के लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। चले तिलावत सुनते हैं। واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلاً
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما